नमस्कार। भगीरथ प्रयास में आपका स्वागत है। भगीरथ प्रयास की खबर का असर। सूचनाबद्ध अधिकारियों ने लिया संज्ञान, कराया मरम्मत कार्य। सुल्तानपुर। भगीरथ प्रयास न्यूज नेटवर्क। भगीरथ प्रयास समाचार पत्र द्वारा खबर लिखे जाने पर रेलवे अधिकारियों ने लिया संज्ञान। त्वरित एक्शन लेते हुए गैंग टीम को भेजकर मौके पर निरीक्षण कर रेल पटरी की मरम्मत कार्य कराया। बताते चले कि लखनऊ से सुल्तानपुर रेल परिखंड के शिवनगर के पूर्वी आउटर के पहले बहेरा रेलवे क्रॉसिंग पर निर्माणाधीन अंडरपास संख्या 91 के ऊपर रेलवे ट्रैक में होल हो गया था, जिससे रेलवे पटरी धंस गई थी। बड़ी घटना होने की आशंका थी। इस बात की सूचना भगीरथ प्रयास समाचार पत्र के संवाददाता को मिली और खबर चलाई, जिसके बाद तत्काल विभाग ने त्वरित कार्रवाई करते हुए रेल पटरी का मरम्मत कार्य करवाया। दाऊदपुर से फैजूपुरवा होते हुए राजापुर मार्ग से आने जाने वाले करीब हजारों लोगों का आवागमन बाधित है। 4 वर्ष से निर्माणाधीन अंडरपास अभी तक अपूर्ण स्थिति में है। जलभराव के चलते ऊपर की पटरी बैठ गई है, उसमें हो गया सुराख। बड़ी घटना हो सकती थी। क्षेत्रवासियों को 10 किलोमीटर घूमकर आरा जाना पड़ता है। नीचे पानी भरा है, ऊपर ठेकेदारों ने पोल गाड़ के क्रॉसिंग को बंद कर दिए हैं। कई बार रेलवे के उच्च अधिकारियों से हुई शिकायत, किंतु अभी तक लापरवाह ठेकेदार के ऊपर नहीं हुई कोई कार्यवाही। आप देख रहे हैं भगीरथ प्रयास। आपने यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर